पुरानी हवेली में एक रात रुका अर्जुन, जिसे भूतों पर यकीन नहीं था। आधी रात को दरवाजे खुद ब खुद खुले, सीढ़ियों पर किसी के चलने की आवाजें आईं। दीवारों पर खून के हाथों के निशान उभर आए। शीशे में किसी परछाई ने उसे घूरा। उसने भागने की कोशिश की, मगर दरवाजा बंद। अचानक एक औरत की चीख गूंजी, बेहद भयावह। अर्जुन की सांसें थमने लगीं। अगली सुबह हवेली खाली थी, बस दीवार पर खून से लिखा था, अब तू भी यहीं रहेगा।